चैनल। आज की इस वीडियो में हम रिव्यू देने वाले हैं UBON के हेडफोन्स की, जो कि हमने अमेज़ोन से ख़रीदा है। इसकी कॉस्ट अराउंड लगभग 1500 के आसपास है। तो चलिए इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। देख सकते हैं जैसे कि आप ये देखिए, ये फोल्ड भी हो जाता है जैसे कि आप देख रहे होंगे। कहीं ट्रैवल में ले जाने के लिए आसानी हो जाती है। ये 3 बटन्स हैं, देख सकते हैं जैसे कि मैं ज़रा फोकस कर देता हूँ। ये देखिए 3 बटन्स, ये अप डाउन उनका है, ये वॉल्यूम अप डाउन का। तो ये इसका ऑक्स केबल है, ये ऑक्स से भी चल जाता है, ऑक्स केबल से भी, और ब्लूटूथ से भी चल जाता है। इसके 2 फायदे हैं, देख सकते हैं। और ये है इसकी ऑक्स केबल, देखो देख सकते हैं अब चलिए इसको ज़रा लगा के देखते हैं। चलिए करते हैं इसको पावर ऑन। इसको बीच वाले बटन को दबा के रखना है और ये हो गया पावर ऑन। इसकी चार्जिंग के बारे में बात करें तो ये 15 मिनट में चार्ज हो जाता है। 10 घंटे का पावर बैकअप है। ये कंफर्टेबल मटेरियल है, जैसे आप देख सकते हैं। देखिए बिल्कुल लेदर है। ओके गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग। सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड प्रेस बेल आइकन।